आज के व्यस्त एवं तनावपूर्ण जिंदगी में गर्दन दर्द और कमर दर्द एक आम समस्या हो गई है। व्यायाम ना करना, शरीर का वजन ज़्यादा होना, लगातार बैठकर या खड़े होकर काम करना आम बात है। नतीजा काफ़ी कम उम्र में ही पीठ का दर्द। इस समस्या से निजात पाने में कायरोप्रैक्टिक स्पाइनल एडजस्टमेंट एक रामबाण की तरह है। एडजस्टमेंट करने के बाद सुपरवाइज्ड एक्सरसाइजेज करने से आप पूरी तरह से इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। इसको थोड़ा यहाँ पर ऐसे, इसको यहाँ से ऐसे, यहाँ पकड़ के रखो। हाँ, रिलैक्स करो। हाँ, डीप ब्रीथ करो, छोड़ो, रिलैक्स छोड़ो, रिलैक्स छोड़ो, करो फिर से। ऐसे ही रहो, ऐसे इसी पोजीशन पे रहो। इसको ऐसे पकड़ो, इसको ऐसे पकड़ो, ऐसे। उधर से बोलना आ रहा है आपको। यहाँ देखिए, क्या समझना है इसमें? ये आपका, आप ये फील कर पा रहे हैं? ये अंगुली मेरा साइड में है, बीच में है, थोड़ा साइड लग रहा है। साइड में है। ये होना चाहिए था यहाँ पर। इसका मतलब ये जो चीज रोटेटेड है यहाँ पे, इसका सामने वाला पोर्शन जो है वो इधर खिसक गया है ना। जैसे ये चीज ऐसे है, इसको यदि हम ऐसे करें तो ये यदि लेफ्ट आएगा तो सामने वाला पोर्शन राइट की तरफ जा रहा है। बस ऐसा ही यहाँ पे हुआ है। ये आपका C2 वर्टिब्रा है। C2 वर्टिब्रा जो बोलते हैं ना, एक्सिस वर्टिब्रा, ये आपका राइट साइड एक रोटेटेड है। ठीक है, अब इसको ढीला छोड़िए आप, इसको हम थोड़ा एडजस्ट करें। एक बार रिलैक्स रहिए। अब देखिए, ये चीज बीच में गया, फील कर पा रहे हैं आप? अब ये साइड में है, नहीं है? ये चीज अब देखिए बीच में गया। अब साइड, समझ, अब ये देखिए साइड में है। ये चीज क्लियर हो गया ना। यहाँ पे हम आपकी हड्डी को पैल्पेट करके दिखा रहे थे। अच्छा, अभी ये हड्डी कहाँ पे है? ये देखिए यहाँ पे है। ये चीज यहाँ पे है। पहले ये चीज कहाँ थी? ये चीज यहाँ थी। अब देखिए इस तरफ, उसके नीचे वाला पोर्शन देखिए, है ना। अब इसको आप ढीला छोड़िए एक बार। ये थोड़ा सा डेविएटेड है उसके कंपैरिजन में। इसको जस्ट हम देखिए, अब ये देखिए, ये भी पूरा ये मिड लाइन में है। अब हम देखते हैं नीचे वाले को। ढीला छोड़िए नेक को, रिलैक्स रखिए। उलट कर सोइए। ये देखिए आपका C7 है, ये है ना। ये जो है C7, ये आपके लेफ्ट साइड में है, वो रोटेटेड है। हम इसको जो है जस्ट करते हैं, रिलैक्स छोड़ दीजिए। फोरहेड को नीचे कीजिए,
आपका T1 है, ये राइट साइड रोटेटेड है, इसको इधर से एडजस्ट करेंगे। उठ जाएगा। ऐसे जो है हम एटीट्यूड देख रहे हैं ना, ये दोनों हाथ को लगाएंगे पीछे में, पूरा कलेक्ट करो। शोल्डर थोड़ा डिसलोकेट है तो ध्यान दिया है। लेफ्ट रिलैक्स करो। हाँ ठीक है, थोड़ा सामने जाओ, थोड़ा सामने जाओ, पैर से पैर डीप ब्रीदिंग करो, ढीला छोड़ो। सॉफ्टवेयर ब्रीदिंग